हे गाइस, वेलकम टू द न्यू व्लॉग। होप आप सब अच्छे होंगे और आपके दिन अच्छा जा रहे होंगे। गाइस मुझे 2 दिन से पहले कोल्ड हुआ, फिर उसके बाद अब कोल्ड और फीवर और ये सब हो गया। कल तो मैंने कुछ व्लॉग नहीं किया और मैंने ऑफिस की छुट्टी ले ली थी और आज है 17 और आज है 17 और आज भी मैंने छुट्टी ले फ्राइडे आज। तो गाइस कफ हो गया, कोल्ड हो गया और फीवर भी है और पूरा बॉडी एक हुआ पड़ा है। और मैंने व्लॉग स्टार्ट तो किया है, देखती हूँ कितना आगे जाता है, क्या होता है। तो अभी मम्मी पूरा समेट रही है, डस्टिंग वस्टिंग कर रही है, बाकी सुरेश आंटी काम कर रही है और मैंने दवाई ली है, अब मैं रेस्ट करूँगी। गाइस आज मम्मी की दूसरी किट्टी है जिसमें मम्मी होस्ट है। तो मैंने ना लास्ट में स्वीट डिश के लिए मम्मी को ना ये मंगवा दिया है, गुलाब जामुन। अभी खोलना पड़ेगा, रुको खोल के दिखा। देखो गाइस, गुलाब जामुन मंगवा दिए। ये देखो, तो मम्मी ये पूरा का पूरा डिब्बा ले जाएगी और वहाँ पे हो जाएगा। तो साथ में मैंने ना ढोकला मंगवाया है। हाँ, ढोकला मंगवाया है और समोसा मंगवाया है। और गाइस ये हमको एक गरम गरम गुलाब जामुन फ्री मिला है, तो अब हम इसको एंजॉय करते हैं। वैसे तो गाइस मैं ना रोटी खा चुकी हूँ, मम्मी ने करेला बनाया था तो एक चपाती खा ली मैंने, लेकिन मैंने ये इसलिए मंगवाया जिससे थोड़ा टेस्ट चेंज हो जाए। ये दोनों यहाँ देख रही हैं, बैठी हुई हैं। आज हमने चीकू को भी बांध दिया। हे गाइस थोड़ा सही तो लग रहा है, लेकिन फीवर है तो इससे वीकनेस आई हुई है। बाकी ना मुझे पढ़ाई करनी है थोड़ी सी, कल एक इंटरव्यू कॉल है तो 20 मिनट्स का ही इंटरव्यू, बट स्टिल थोड़ा रिवाइज करना है मुझे, बट मेरे को हिम्मत ही नहीं मिल रही है। मैंने बुक्स कॉपीज अपने नोट्स निकाल के पढ़े रखे हुए हैं, ये देखो गाइस, ये पढ़े हुए, बट हो नहीं पा रहा मुझसे। देखती हूँ रात को या सुबह मॉर्निंग में फटाफट करूँगी, लेट्स सी, देखा जाएगा फिर। और गाइस मम्मी गई है किट्टी में, मैंने आपको दिखाया था ना रसगुल्ले का डिब्बा, तो मम्मी वहाँ गई हुई है, आने वाली होंगी 15-20 मिनट में। मैंने फ़ोन तो दिया नहीं। और बाकी मन्नू आ गया था, अभी अभी वो भी गया है और मैं तो रेस्ट ही कर रही हूँ। स्टीम ली थी मैंने। गाइस मम्मी आ गई है, खुला हुआ है, आ जाओ। कैसी रही? और गाइस ये देखो हमारा जुगाड़, अभी ना इसका कवर नहीं आया है, तो हमने ना 2 डबल बेड की चादर से ना इसका कवर बनाने की कोशिश करी है। और अभी ना मैंने जस्ट अभी बात करी है किया के शोरूम में, 2-3 दिन और लगेंगे कवर आने में। तो हमें ना डर लगा रहता है कि कोई कुत्ते वुत्ते इसके ऊपर बैठ बूट के स्क्रैचेस ना मार दे, इसलिए ना हमने ये जुगाड़ रखा है। बड़ा फनी सा लग रहा है, बट स्टिल ध्यान तो रखना ही पड़ेगा। मैं छत पे आ गई थी और थोड़ा सा चेंज करने के लिए, बट मेरे को वीकनेस इतनी है कि मैं अब नीचे जा रही हूँ। ये दोनों ये देखो ये कैसे नीचे जाने के लिए वेट कर रही हैं। गाइस मेरा थोड़ा पढ़ रही थी और लेकिन वीकनेस इतनी है कि मेरे से पढ़ा ही नहीं जा रहा। और अब मैं खा रही हूँ चाय और CNC बिस्किट। देखो गाइस, चाय और CNC बिस्किट खा। हे गाइस, तो गाइस आज हो गया है सैटरडे और बज रहे हैं 1:10 है और मैं फ्राइडे वाले व्लॉग से ही सैटरडे को कंटिन्यू कर रही हूँ। तो गाइस मैं ना सुबह नहा ली थी क्योंकि मैं बीमार होने के वजह से ना नहाई नहीं थी, तो मैं नहा के मैंने नाइट सूट पहन लिया और मेरा जो एक इंटरव्यू कॉल जो आ गई थी मुझे, मैंने सोचा कि इंटरव्यू दे ही देती हूँ, देखती हूँ कैसे जाता है, क्या करता है, क्या होता है। तो वो 20 मिनट का इंटरव्यू था, इसलिए मैंने सोचा दे ही दो, तो वो मैंने दे दिया था। अब
मेरे हिसाब से तो सही गया है वो। आगे नेक्स्ट राउंड के लिए कॉल आ ही जाएगी, नहीं आएगी तो भी ठीक है। और जैसे जो होगा मैं आपको बताती हूँ। फिर उसके बाद ना, उसके बाद अब बस ये है, आज मैंने रात को मम्मी से बोला था काले चने भिगो देना, मम्मी ने भिगो भी दिए, लेकिन आज वो निकल आई है काची, चावल ही नहीं बन सकते। जो मम्मी कल रात को ही मना कर रही थी कि तुझे जुकाम हो रहा है, कोई ज़रूरत नहीं है चावल खाने की। तो गाइस अब मुझे पसंद ही नहीं आता है रोटी पराठे के साथ कोई भी, सब मतलब छोले काले चने, वो भी एक टेंशन ही है। और बाकी बस अब ऐसे चल रहा है, रेस्ट करूँगी। अभी मुझे इतनी ठंड लग रही थी कि मैंने इतना मोटा वाला मम्मी का घर का बना हुआ स्वेटर पहना हुआ था, अब मुझे वो पहन रही हूँ तो मुझे फिर गर्मी लग रही है, तो फिर मैंने उतार दिया। अब दवाई भी लेनी है, मैंने सुबह ली नहीं थी, मैंने कहा कि अब इंटरव्यू के बाद लूँगी, तो अब मैं दवाई लेती हूँ। गाइस 1:30 बज रहा है और यहाँ मम्मी ने ना पापा का लंच बारिश होने से पहले ही भेज दिया था, क्योंकि अब बहुत तेज़ बारिश था। और मम्मी अब चाय पी रही है ना, पूरे मज़े लेती हो मौसम के आप। और गाइस देखो अंधेरा अंधेरा, यहाँ बच्चियाँ सो रही हैं, एक ये सो रही है, इन्हें सोने देते हैं। और गाइस देखो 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 गाइस देखो, बारिश देखो गाइस, ये देखो फड़ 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 फड़, नीचे से समझ आएगा बारिश बारिश, हमारी गाड़ी धुल जाएगी इसी बहाने। वैसे तो वो सुबह साफ करके गया है, लेकिन फिर भी धुल जाएगी। देखो मैं तो अंदर जाती हूँ गाइस, मैं अंदर जा रही हूँ। ओ बहुत ज़ोर से हवा चल रही है, मेरा यहाँ रहना बिल्कुल सही नहीं है। मैं तो अब कंबल में सोऊंगी, मजा आएगा। गाइस अंदर ही रहती हूँ, बाहर तो बहुत ठंडी हवा चल रही है, अब स्वेटर निकालनी पड़ेगी। गाइस मैं ना चाय पी रही हूँ रस के साथ। हे गाइस गुड इवनिंग, आज है संडे और बज रहे हैं 8:15। और गाइस हम जा रहे हैं वो एनिवर्सरी पार्टी में। मेरी सुबह बहुत ज़्यादा तबीयत खराब थी, बट अभी दवाई ववाई लेके मम्मी ने कहा घर पे क्या करेंगे, वहाँ चल थोड़ा सही लगेगा। आज मीरा जी आज कहाँ से आ रहे हैं पे? आ जाओ। थैंक यू गाइस, हम आ गए शादी में। ये रही मम्मी, शादी नहीं है एनिवर्सरी पार्टी है। वहाँ लाइव बैंड चल रहा है, इधर से खाते हैं दूर से।
मेरा गला खराब है। अरे कोल्ड कॉफी भी है। क्या बात है। देखिए जैसे बारात में दूल्हा पहले स्टेज पर पहुंचता है, उसके बाद गाई आती है दुल्हन की। और कोई काम करे पंजाबी गाना अब मैं चलेगा क्योंकि स्टेज पर हमें जाना है। विशाल जी कोई बढ़िया सा गाना ले लीजिए, मैं डरूं। अब हम दुल्हन साहिबा को लेकर जाने वाले हैं। गाइस पान वाली आइसक्रीम और मम्मी ये फ्रूट वाली आइसक्रीम खा रही है। ये भी मम्मी की ही है, मैं नहीं खाऊंगी। पापा ने गरम गरम दूध पिया है वहां से। ये मम्मी की फ्रेंड आ रही है। गाइस मैंने ये अपना सूट पहना था जो मैंने मीशो से मंगवाया था और ये मुझ पे बहुत अच्छा लग रहा था और मुझे भी काफ़ी अच्छा पसंद आया। तो ये मेरी फ़ोटो है जो मैंने क्लिक करवाई थी। गाइस हम जा रहे हैं, बच्चे फ़ोटो खिंचवा रहे हैं, ये देखो। गाइस हम आ गए, चेंज कर लिया मैंने और क्या कहते हैं, चेंज करके अब मैंने सोचा कि वो मेकअप रिमूव करती हूँ और फिर सो जाऊंगी। उस ब्लॉग को मैं यही एंड करती हूँ। गाइस ये सैटरडे मैंने फ्राइडे को कुछ शूट किया था, कुछ सैटरडे को किया था और आज संडे में जो किया ये तीनों मिलाकर आएगा। तो गाइस एनर्जी लो थी, इसी को एक्सेप्ट करिएगा। हमेशा हाई एक्टिव एनर्जी में नहीं रह सकते ना। तो बस प्लीज़ सपोर्ट, सब्सक्राइब माय चैनल प्लीज़। और गाइस ध्यान रखो अपना, फ्लू चल रहा है बहुत ज़्यादा। मैंने तो बदतमीज़ी दिखा दी और कोल्ड ड्रिंक पी ली क्योंकि मेरी जो ये है ना चटपटी टंग, ये मुझे कहीं का नहीं रहने देगी गाइस।